हलो औन वल्कुम डियर फ्रेंज आम यूर होस्ट एंद दोस प्रेना कॉशिक एन यू वाचिंग नभारा टाइम्स एंटरेइन्मेंट सानी देओल के बेटे करन देओल हाल ही में शादी के बंधन में बंधे करन और दुरिशा की शादी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर देखते ही देखते वारल हो रही है शादी में पूरब देओल परिवार साथ में मस्ती करता नजर आया वही सोशल मीडिया पर डांस की तस्वीरों ने भी फैंस का काफी दिल जीता शादी में हेमा मालनी और उनकी दोनों बेटियों को नहीं देखा गया जिसके बाद से हेमा मालनी के धरमेंदर के परिवार के साथ पुराने किसे सोशल मीडिया पर अब वारल होने लगे हैं करन दियोल की शादी में इशा दियोल शामिल नहीं हुई थी लेकिन उन्होंने सोशल मीडिया पर न्यूली वेड कपल को शुब कामनाई जरूर दी थी और इसी के साथ उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी शेर किया था और इसके बाद से फैंस जानना चाहते हैं कि आखिर सनी दियोल और इशा दियोल आपस में कैसा रिष्टा कैसी बॉंडिंग शेर करते हैं हेमा मालिनी ने साल 2017 में अपनी बायोग्राफि लॉंच की थी जहां पर उन्होंने सनी दियोल के साथ अपने रिष्टे के बारे में भी जिक्र किया था उन्होंने सनी दियोल की तारीफे करते हुए कहा था कि वो अपने पिता धरमेंदर के साथ हमेशा खड़े रहते हैं और जनसत्ता के रिपोर्ट के मताबिक इशा दियोल ने हेमा मालनी की बायोग्राफी में बताया था कि वो सनी और बॉबी को राखी भी बांती है वो सनी दियोल को अपने पिता जैसा मानती है उन्होंने आगे कहा था कि मुझे दुनिया को बताने की जरुवत नहीं है कि मेरे और उन दोनों के बीच में कैसे रिष्टे है मुझे पता है कि दुनिया हमारी रिष्टे को अलग तरीके से सोचती है ईशा ने आगे कहा दियोल फैमिली अपने रिष्टे को दिखाना नहीं चाहती है उन्होंने कहा कि सनी भाईया बहुत है इनोवेटिव हैं और दिल के बहुत अच्छे हैं मैं उन्हें पापा की तरह मानती हूँ बॉबी भाईया का विवार भी काफी अच्छा है लेकिन वो थोड़े से रिजव्ट रहती है आपको बता दें ईशा दियोल साल 2012 में शादे के बंधन में बनी थी उनकी शादी में सनी दियोल और बॉबी दियोल शामिल नहीं हुए थे नहीं तो ये ईशा दियोल ने अपने दोनों भाईयों के साथ कभी भी सोशल मीडिया पर कोई भी फोटो पोस्ट की लेकिन हाँ दोनों एक दूसरे के पोस्ट पर जरूर कॉमेंट करते हैं वेल वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेर और कॉमेंट करना न भूले और एंटर्टेंडमेंट से चुरी तमाम ख़बरों को देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें NBT Entertainment तिल देन दिस इस मी प्रेना कॉशिक साइनिंग आउट